नमस्कार दोस्तों, मेडिसिन वर्ल्ड चैनल में दोस्तों स्वागत है। मैं दीपक कुमार आज लेके हूँ जो सिनोप्लस अल्ट्रा सिरप और स्पीड किट के बारे में। दोस्तों ये जो सिरप दोनों में साथ लेने का कारण होता है कि जो बच्चे में सर्दी खांसी जुकाम होती है उसके साथ जो खांसी होती है, जो कब जम जाती है, उसके कारण से जो बच्चे को परेशानी होती है, इसके रिगार्डिंग मैं ये जो सिरप लाया हूँ। दोस्तों ये जो सिनोप्लस अल्ट्रा है इसका मैं पूरा रिव्यू करके आपको दिखाऊंगा और जो स्पीड किड है इसको मैं पूरा रिव्यू करके आपको दिखाऊंगा। दोस्तों अगर मेरा चैनल पर आप नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कीजिए। दोस्तों बात करते हैं पहले सिनोप्लस अल्ट्रा की। दोस्तों ये जो सिनोप्लस अल्ट्रा सिरप जो 2 साल से ऊपर बच्चे को आप दे सकते हैं। आप ज़रूर डॉक्टर को दिखा के इस मेडिसिन या सिरप को देना चाहिए। दोस्तों ये जो सिरप है बच्चे में जब सर्दी जुखाम, नाक बहना, जो आँख लाल पड़ जाती है, जो बच्चे में चिड़चिड़ापन हो जाते हैं, बच्चे जो फीवर रहती है, हल्का फीवर रहती है, उसके जो टाइम इस जो मेडिसिन को आप दे सकते हैं। दोस्तों मैं ये जो मेडिसिन के बारे में थोड़ा आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहता हूँ। ये जो 60 ml डब्बे में आता है और जो इसका प्राइस की बात करें 80 रुपये से इसका जो प्राइस रखा गया है। दोस्तों ये जो मैन्युफैक्चरिंग करता है जो आकुम्स ड्रग्स फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड इसका जो प्रोडक्शन करती है और जो मार्केटिंग करती है एंटोड फार्मास्यूटिकल इसका जो प्रोडक्शन मार्केटिंग करती है। दोस्तों देख सकते हैं दोस्तों लिखा है फॉर पीडियाट्रिक यूज ओनली, यानी कि सिर्फ बच्चे के लिए बनाया गया है। इसमें जो साल्ट मिलाया गया है जो पैरासीटामोल 125 mg और क्लोफ्रामाइन जो 1 mg और जो फिनेलिफिराइन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg एंड सोडियम सिट्रेट 60 mg इसमें जो ऐड किया गया है। दोस्तों और देख सकते हैं डू नॉट फ्रीज, इसमें आप फ्रीज की रखने की ज़रूरत नहीं। सेक विल बी फॉर यूज, यानी कि आप इस मेडिसिन को ज़रूर एक बार ऐसे हिला के आप ज़रूर यूज करें। इसका जो मात्रा के बारे में बता देता हूँ। जो 2 से 3 साल बच्चे में 3 ml करके दे सकते हैं और 3 से 5 ml बच्चे में 4 से 5 ml करके दे सकते हैं। पर दोस्तों ये डॉक्टर की देख रेख के अनुसार आप इस मेडिसिन को देना चाहिए। दोस्तों साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में बात करें, जो जी में चलाना, उल्टी जैसे महसूस जो साइड इफेक्ट देखने को मिलती है, पर दोस्तों ये 99% चांस कम होती है। इसलिए दोस्तों इस जो सिरप को बच्चे में अगर बुखार के साथ सर्दी जुखाम, नाक बहना, आँख में पानी आना जैसे जो प्रॉब्लम देखने को मिलती है, बच्चे चिड़चिड़ापन महसूस करते हैं, दोस्तों इस मेडिसिन का आप ज़रूर यूज कर सकते हैं। दोस्तों बात करते हैं अभी जो स्पीड किड्स के बारे में। दोस्तों ये जो स्पीड किड जो एक्सपेक्टेंट जो लिखा गया है, ये जो बच्चे में खांसी होती है, जो बलगम वाली खांसी कब जम जाती है, जो रात में बच्चे सो नहीं पाते, बच्चे खांसते रहते हैं, जैसे कि बलगम जम गया महसूस होना। दोस्तों और ये जो स्पीड किट बहुत ही असरदार होती है, इसे आप बच्चे को आराम से दे सकते हैं। ये जो 60 ml डब्बे में आता है, इसके जो प्रोडक्शन करती है कैचेट कंपनी जो प्रोडक्शन करती है, जो कि इंडिया की बेहतरीन कंपनी है। प्राइस की हमारी बात करें जो 74 इसका जो प्राइस रखा गया है। दोस्तों टेस्ट के बारे में बात करें, इसका जो स्वाद बहुत ही टेस्ट है जो कि बच्चे आराम से ले सकते हैं। दोस्तों ये 2 से 5 साल तक बच्चे ले सकते हैं। इसका जो डोज की मैं बात करें 2 से 3 साल बच्चे को 2.5 ml करके और 2.5 साल से 5 साल बच्चे के 5 ml करके दे सकते हैं। दोस्तों मैं फिर से बोलना चाहता हूँ कि जो 2 साल से 3 साल बच्चे को 2.5 ml करके और जो 3 साल से 5 साल बच्चे को आप 3 से 5 ml करके दे सकते हैं। पर दोस्तों डॉक्टर की देख रेख में इस जो सिरप को देना चाहिए। दोस्तों इसका जो साइड इफेक्ट बात करें, जो कब्ज जैसी समस्या देखने को मिलती है,
आप बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिलाएं ताकि जो साइड इफेक्ट आपको देखने को नहीं मिलेगी। बात करते हैं इसका जो कैप के बारे में। कंपनी ने प्रोवाइड की है जो कि एक शानदार कैप दिया है। मैं आपको खोल के दिखा रहा हूँ। दोस्तों देख सकते हैं कि जो कैप 10 ml 5 ml 2.5 ml जो दिया गया है, जो कि बहुत ही मार्किंग अच्छे तरह से करा गया है। दोस्तों ये थी जो मेरी दोनों सिरप के बारे में इंफॉर्मेशन। अगर आपका घर में छोटा बच्चा है तो आप ये सिरप 2 ला के रह सकते हैं, क्योंकि ये जो सिरप बहुत ही ज़रूरत होती है बच्चे की जो सर्दी, खांसी, जुखाम, बुखार जैसे बहुत सारी समस्या को दूर कर सकती है। दोस्तों इस शराब को लेने से पहले आप ज़रूर एक बार अपने पीडियाट्रिक डॉक्टर से कंसल्ट करें, ताकि आपका बच्चे के एज के अनुसार, वेट के अनुसार आपको जो डोज सही डॉक्टर लोग प्रेस्क्राइब करे। दोस्तों मैं इसी तरह जो कंटेंट बनाता रहता हूँ। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरा जो पहला वीडियो आपको मिल सके। जय हिंद, वंदे मातरम।